You all, I hope you all are well and your study is also going on well. Stay home, stay safe. Now see the second part of the chapter 2, Evelyn's chapter ka, jo Evelyn ka chapter hai. See, there's the sound of music. First part, Evelyn Glennie listened to the sound without hearing it. It's part 2. Let us see. It's very interesting chapter about a girl who is deaf, but he play music. It's very interesting part of our life. See, it is not just watching the lips, it's the whole face, especially the eyes. She speaks flawlessly with his Scottish literature, and my speech is clear because I could hear till I was 11, she says but that doesn't explain how she managed to learn French and master basic Japanese. It is not easy to play the all type of 100 instrument. She became the master of the 100 instruments. It's not easy. Who can listen the voice? She is deaf. But when she talked to the writer, but वो जब writer से बात कर रही है, not just watching the lips, वो केवल lips देख के, lips movement को देख के reply नहीं कर रही. It is the whole face, especially the eyes. She gave the look in the eyes, not only the face, not only the lips. She speaks flawlessly. वो बिल्कुल without किसी mistake के, without किसी बिना रुके, बिना stop, flawlessly बोल रही हैं. जिसे कहीं विदाउट एनी हेजिटेशन और मिस्टेक. शी स्पीक्स इन ए स्कॉटिश लैंग्वेज, स्कॉटिश लिटरेचर यूज़ कर रही हैं. शी इज़ यूजिंग द स्कॉटिश लिटरेचर एंड माई स्पीच इज़ क्लियर. शी सेज माई स्पीच हिज हर स्पीच इज़ वेरी क्लियर बिकॉज आई कुड हियर बिकॉज शी कैन लिसन द वॉइस टिल 11. जब तक वो 11 साल की थी वो आवाज़ सुन सकती थी. शी सेज वो बताती हैं, बट शी डजेंट एक्सप्लेन हाउ द मैनेज टू लर्न द फ्रेंच इन द मास्टर बेसिक जैपनीज. And she says, but that doesn't explain. She can speak easily. She speaks very clear because she can hear till 11. उसने 11 तक voice सुनी है. The deaf person can't speak properly because they don't hear, which is by birth. But she can hear till 11. So she speaks flawlessly. And she says, but that doesn't explain. But वो ये नहीं explain कर पाई. She managed to learn the French and master basic Japanese. But how he came to learn? How he learn about the French and master basic Japanese. As for music, about the music, she explains, she says that it pours in through every part of my body. It fills in my body. It fills in myself. ये मेरे अंदर उस हद तक भरा है. It pours in through every part of my body. It pours, pours यानी fill. It pours in through every part of my body. She sense. She feels the music from every part of her body. It tingles in the skin, my cheekbones, even in my hair. It tingles, it gives a slight pricking, जैसे कहें एक stinging type of a sensation. It gives a sensation to the skin, and not only, it tingles in the skin. ये मेरी स्किन को टिंगल्स करता है, सेंसेशन देता है. माई चिक बोन्स, उसके चिक बोन्स को, एंड इवन माई हेयर, एंड हेयर हेयर ऑल्सो गेट द सेंसेशन ऑफ द म्यूजिक. उसके बालों तक को वो म्यूजिक का सेंसेशन कैच करता है. एंड व्हेन शी प्लेज द ज़ाइलोफोन, शी कैन सेंस द साउंड पासिंग अप द स्टिक इनटू हर फिंगर टिप्स. एंड व्हेन शी प्लेज द ज़ाइलोफोन, हम जानते हैं हम ज़ाइलोफोन के स्टिक की हेल्प से प्ले करते हैं, स्टिक की हेल्प से बजाते हैं. व्हेन शी प्लेज द ज़ाइलोफोन, और जब जो ज़ाइलोफोन को प्ले करती है, व्हेन शी प्लेज, वो जब ज़ाइलोफोन बजाती है, शी कैन सेंस द साउंड पासिंग अप द स्टिक. एंड शी कैन सेंस द साउंड इज फीलिंग इन हर हैंड थ्रो द पासिंग ऑफ द स्टिक्स. शी कैन सेंस द सेंसेशन ऑफ द साउंड्स, वो सेंसेशंस को फील कर सकती है, उन साउंड के सेंसेशन को जो कि उसके हाथों के फिंगर टिप्स में, उसकी उंगलियों के फिंगर टिप्स में होकर उसकी स्किन में आ रहा है. साउंड अप टू स्टिक इन टू हर फिंगर टिप्स, जो कि उसकी फिंगर टिप्स में आ रहा है, उस स्टिक से होकर, उस स्टिक से उसके फिंगर टिप्स में वो साउंड को फील करती है. बाय लीनिंग अगेंस्ट द ड्रम्स, शी कैन फील द रेजोनेंस फ्लोइंग. बाय बीट
बाय लीनिंग अगेंस्ट द ड्रम्स, जो ड्रम बीट हो रहे हैं उसको शी कैन फील द रेजोनेंस फ्लोइंग, वो उस इकोनेंस इको साउंड्स को इकोज को पूरा सेंस करती है, पूरा फील करती है. एंड शी कैन फील द फ्लोइंग इन टू हर बॉडी, शी कैन फील द ड्रम बीट ऑल्सो, द फ्लो ऑफ द ड्रम बीट, द इकोज ऑफ द ड्रम बीट फ्रॉम द बॉडी इंटू हर बॉडी. ऑन ए वुडन प्लेटफॉर्म शी रिमूव्स हर शूज, वो जब वुडन प्लेटफॉर्म पे खड़ी होती थी, शी रिमूव्स हर शूज, वो अपने जूते उतार के खड़ी होती थी, सो दैट शी कैन फील द वाइब्रेशन विच इज पासिंग थ्रू हर बेयर फीट एंड अप हर लेग्स. बाय लीनिंग अगेंस्ट द ड्रम्स, जब ड्रम बीट होता है, व्हेन शी स्टैंड देयर, जब वो वहाँ खड़ी होती है, शी कैन सेंस साउंड म्यूजिक. एंड By leaning against the drums, she can feel the resonance flow. वो उसके उतार चढ़ाव को, उसके echoes को वो महसूस करती हैं. And on a wooden platform, जब वो लकड़ी के platform पे खड़ी होती है, she removes her shoes. वो अपने जूते उतार के खड़ी होती है, so that ताकि the vibration passes through her bare feet, up and legs, so that she can feel the vibration of the music and drums. It's not surprise. Not surprisingly, Evelyn delights her audience. इसमें कोई आश्चर्य नहीं है. Evelyn delights her audience. Audience उसको देखकर बहुत खुश होते हैं. Evelyn delights her audience. Evelyn give the happiness to her audience. वो अपने ऑडियंस को खुश कर देती है. In 1991, she was presented with the Royal Philharmonic Society prestigious Socialist of the Year Award. She is the master percussionist James Blades. It's not surprising. ये इसमें कोई आश्चर्य की बात नहीं है. उनके ऑडियंस बहुत खुश होते हैं. In 1991, she was presented with the Royal Philharmonic Society's prestigious Socialist of the Year Award. In 1991 में उसे दिया गया था. She got a very prestigious award from the Royal Harmonic Society prestigious Socialist of the Year Award. What award she got in 91? She got the Royal Philharmonic Society prestigious Socialist Award of the Year. Says Master Percussionist James Blades. उसके बारे में मास्टर जो परक्यूशनिस्ट जो कि परक्यूशनिस्ट होते हैं ड्रम बीटर जेम्स ब्लेड कहते हैं, गॉड मे हैव टेकन हर हियरिंग बट हैज़ गिवन हर बैक समथिंग एक्स्ट्राऑर्डनरी. He says about her, वो उनके बारे में बताते हैं कि गॉड ने उनसे उनके सुनने की क्षमता छीन ली है. God may have taken her hearing power. हो सकता है भगवान उनकी हियरिंग पावर ले लें, बट ही हैज़ गिवन हर बैक समथिंग ऑर्डनरी एक्स्ट्रा ऑर्डनरी. बट गॉड प्रोवाइड हिम एक्स्ट्रा ऑर्डनरी क्वालिटीज. शी कैन सेंस द म्यूजिक वॉट वी हियर शी फील्स. What we can hear, she can feel. जो भी हम सुनते हैं वो उसे महसूस करते हैं. Have you seen the Hrithik Roshan's movie काबिल? That's type of extraordinary skills. So that extraordinary quality she has inside, and that we can hear, she can feel for more deeply than any of us, and she can sense it very deeply. देन एनी ऑफ अस. हमारे में इतनी क्षमता नहीं है जितनी उसमें है. सेंस उसका बहुत ज़्यादा डेवलप है, उनका सेंस बहुत डेवलप हो चुका है. दैट्स वाई शी एक्सप्रेस म्यूजिक सो ब्यूटिफुली. दैट्स वाई शी एक्सप्रेजेज द म्यूजिक वेरी ब्यूटिफुली. इसलिए वो म्यूजिक इतनी खूबसूरती के संग प्रस्तुत करती हैं. Evelyn confesses that she is something of a workaholic. वो इस बात को एक्सेप्ट करती हैं. Evelyn confess वो इस बात को एक्सेप्ट करती हैं कि शी इज़ वर्कोलिक नेचर टाइप ऑफ लेडी. वो बिल्कुल अपने काम में लगी रहना पसंद करती हैं. वो कर्मशील हैं. आई हैव जस्ट गॉट टू वर्क ऑफन हार्डर देन क्लासिकल म्यूजिशियन. आई हैव जस्ट गॉट द वर्क. मुझे वो शी कंसंट्रेट ऑन द वर्क वेरी केयरफुली. वो केवल काम पे ध्यान देती है. ऑफन हार्डर देन द क्लासिकल म्यूजिक. और चाहे क्लासिकल म्यूजिक म्यूजिशियन से भी ज़्यादा हार्ड हो. बट द अवार्ड्स आर enormous, but the rewards are enormous. Apart from the regular concerts, Evelyn also gives free concerts in the prisons, in the hospitals, and in the hospitals. It's greatness of the lady. She is very workaholic nature type of. She provide all type of work. She did very hard work with these all things. Classical musician,
बट द रिवॉर्ड्स आर एनॉर्मस. रिवॉर्ड्स कुछ भी हो, शी गॉट्स वेरी एवरीथिंग अपार्ट फ्रॉम द रेगुलर कंसर्ट एंड शी गिव्स हर रेगुलर कंसर्ट्स. वो अपने रेगुलर कंसर्ट्स देती रही. एवलिन ऑल्सो गिव्स फ्री कंसर्ट्स. वो अपना फ्री प्रस्तुति दिया करती थी. चार्जलेस, फ्री, टुवर्ड्स द प्रिजन, कैदियों के लिए. इन द जेल, जेल में. इन प्रिजन्स, जेलों में. एंड हॉस्पिटल्स, हॉस्पिटल्स में. एंड शी ऑल्सो गिव्स हाई प्रायोरिटी टू द क्लासेज फॉर यंग म्यूजिशियंस. एंड शी गिव्स हाई प्रायोरिटी टू क्लासेज फॉर द यंग म्यूजिशियन. एंड शी गिव्स द ग्रेट वैल्यू, हाई प्रायोरिटीज. वो उसकी प्रथम प्राथमिकता पे रखती थी, फर्स्ट प्रायोरिटी देती थी, ग्रेट प्रायोरिटी देती थी फॉर द क्लासेज फॉर यंग म्यूजिशियंस. और जो यंग म्यूजिशियंस थे वो उनकी क्लासेज को सबसे ज़्यादा प्रायोरिटी देती थी. एंड रचलन ऑफ द बुधोवन, बिथोवन. एंड रिचलिन ऑफ द बिथोवन फंड हर डी चिल्ड्रन सेज. एंड रिचलन ऑफ द बिथोवन फंड फॉर द डीफ चिल्ड्रन सेज. शी इज शाइनिंग इंस्पायरेशन फॉर डीफ चिल्ड्रन. दे सी दे आर इज नाउ हेयर, दे कांट गो. एंड शी डिड वेरी ग्रेट सोशल वर्क टाइप ऑफ, यानी कि उसने कई सामाजिक सोशल वर्क भी किए हैं, समाज को सहयोग भी किया है. हाउ शी डिड, वो कैसे करती है. एंड रिचलिन ऑफ द बिथोवन फंड. एंड रिचलिन, उनका एक फंड है, बिथोवन फंड फॉर द डीफ चिल्ड्रन, डीफ चिल्ड्रंस के लिए. शी डीफ चिल्ड्रन सेज, उनके लिए डीफ चिल्ड्रंस कहते हैं. शी इज़ शाइनिंग इंस्पिरेशन, शी इज़ ग्रेट इंस्पिरेशन फॉर अस, फॉर डीफ चिल्ड्रन. उन डीफ चिल्ड्रंस की वो एक बहुत बड़ी प्रेरणा है, बहुत बड़ी इंस्पिरेशन है. दे सी दैट दे आर इज नाउ हेयर दैट दे कांट गो. दे सी दैट, वो उन सबको देख सकते हैं. नाउ दे आर दे कांट गो, जो वहाँ नहीं जाते. दे कैंट गो, वो वहाँ जाते नहीं लेकिन सब कुछ देख सकते हैं. एवलिन ग्लेनी हैज़ ऑलरेडी अकॉम्प्लिश्ड मोर देन द मोस्ट पीपल ट्वाइस हर एज. एवलिन ग्लेनी हैज़ ऑलरेडी अकॉम्प्लिश्ड मोर देन द मोस्ट पीपल ट्वाइस हर एज. शी हैज़ ब्रॉट परक्यूशन टू द फ्रंट ऑफ द ऑर्केस्ट्रा एंड डेमोन्स्ट्रेट दैट इट कैन बी वेरी मूविंग. एवलिन ग्लेनी हैज़ ऑलरेडी अकॉम्प्लिश्ड मोर than the most people twice her age. She get many more thing in her age than the ordinary other people. Evelyn Glennie ने उस उम्र में बहुत कुछ पा लिया जिस उम्र में साधारण लोग नहीं पाते. Most people twice her age. उसकी उम्र के उतने लोगों को बहुत कुछ नहीं मिलता जितना उसने पाया है. Glennie has already accomplished more than, उसने बहुत कुछ पाया है, देन मोस्ट पीपल ट्वाइस आर एज, जितने की उस उम्र के लोगों को नहीं मिलता. शी हैज़ ब्रॉट परक्यूशन टू द फ्रंट ऑफ द ऑर्केस्ट्रा. उसने सामने परक्यूशन उसके ऑर्केस्ट्रा में, अब वो, शी हैज़ ब्रॉट परक्यूशन टू द फ्रंट ऑफ द ऑर्केस्ट्रा. अब उसने वो सीट पाई है ऑर्केस्ट्रा की फ्रंट में, फ्रंट ऑफ द ऑर्केस्ट्रा. एंड डिमॉन्स्ट्रेट दैट इट कैन बी वेरी मूविंग. और ये भी उसने दिखाया कि इट्स वेरी, it can be very moving. And she has given inspiration to those who are handicapped. Or she is the great inspiration to the people who are handicapped. Un logon ke liye jo handicapped hai unki wo bahut badi prerna ban gayi. People who look to her and say, jo bhi log use dekhte hain, the people who look at her and say, if she can do it I can. Everyone says, if she can do it, we can also. जब वो कर सकती हैं तो मैं भी. And not the least, और केवल इतना ही नहीं, she has given enormous pleasure to the millions. And not only this inspiration, she gave the great pleasure to the millions of the people. That's the great story written by the Deborah Cowley. Okay? Understand? Thank you.